हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल वंस अगेन। हैप्पी छोटी होली हर किसी को। आई विश आपकी होली बहुत अच्छे से जाए। तो आज है छोटी होली और उसी के लिए हमें होना है रेडी, क्योंकि हमें जाना है पूजा करने। तो कपड़े मैंने सिलेक्ट करके रख लिए हैं और फटाफट से होती हूँ रेडी और फिर दिखाती हूँ आपको फाइनल लुक। नाउ साड़ी मैं वेयर कर चुकी हूँ और अब बचा है सिर्फ मेकअप पार्ट, तो उसको भी फटाफट से कर लेते हैं कम्प्लीट। तो यहाँ पर मैं बहुत मिनिमल सा मेकअप लुक क्रिएट करने वाली हूँ। बहुत हैवी नहीं कुछ करूँगी, सिर्फ सिंपली फाउंडेशन लगाई है मैंने। उसके बाद मैं थोड़ा ब्लश लगाऊँगी एंड कॉम्पैक्ट पाउडर लगाऊँगी। बचपन में तो मम्मी हम लोगों को जल्दी जगाकर अच्छे से हम लोगों के मॉइस्चराइज़र लगा देती थी, सो दैट कोई भी अगर पक्का रंग लगाए तो उसका असर कम हो। होली की एक चीज़ बहुत ख़ास लगती है कि होली वाले दिन कितना कुछ खाने को बनता है और गुजिया वगैरह बनती है। होली वाले दिन हर कोई हर किसी के घर जाता है, अच्छे से रंग लगाता है, गले मिलके, मतलब माहौल ही अलग होता है। होली वाले दिन हर कोई हर चीज़ भूल के और अच्छे से होली सेलिब्रेट करता है। वैसे इंडिया के हर फेस्टिवल में एक अलग ही खास बात है, इधर वो दिवाली हो या फिर होली हो या फिर दशहरा हो, हर त्यौहार कुछ डिफरेंट वाइब के साथ ही आता है। क्योंकि आज है छोटी होली तो हम लोग भी रेडी होके पहले जाएंगे होली का, जहाँ पर रात को सेलिब्रेशन होगा, उसकी पूजा करने। तो यहाँ मेरा भी मेकअप कंप्लीट हो चुका है। सो दिस इज माय फाइनल लुक। तो हम तीनों लोग भी पहले गए मंदिर, क्योंकि मंदिर में हमें लगाना था हलवे का भोग, क्योंकि आज मम्मी ने हलवा बनाया था और हमें मंदिर में हलवे का भोग लगाना था। तो पहले हम लोगों ने अच्छे से पूजा करी और प्रसाद का भोग लगाया, और इसके बाद हम लोग जाएंगे होलिका पर, जहाँ पर रात को सेलिब्रेशन होना है। तो दिन में वहाँ पर होगी पहले पूजा। तो ये हम लोग आ गए हैं यहाँ पर पहले पूजा करने। तो ये सेलिब्रेशन है मेरठ का, लास्ट टू लास्ट ईयर जब मेरी फर्स्ट होली थी तब मैंने भी अपनी मम्मी और अपनी बहनों के साथ यहीं पे सेलिब्रेशन किया था। उतर जाएगा, उतर जाएगा। इधर आओ जल्दी।
मुझे तिलक कर रहा था। फोटो खींच लो और सब वीडियो चलो। अरे सर तिनके से है कुछ इसी के। तो यहाँ पर प्री होली सेलिब्रेशन के बाद सबको लग गई भूख और सब आ गए गोलगप्पे खाने। Thank you, भैया का।